जुहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया। बरगढ़ जिले में दिन के दिन अवैध कफ सिरप रो कारबार बढ़ते जाऊे। गलाकाल बरगढ़ जिला भटली ब्लॉक रो गाँ बड़मार रो सूर्यकांत साहू बासभवन रु विपुल परिमाण रे कफ सिरप जबत कराई। जिलापाल मनीषा बनर्जी निर्देश हिसाब से अबकारी अधीक्षक प्रदीप पट्टनायक, निरीक्षक गुप्तेश्वर प्रधान और रश्मिता लाकड़ा को लेकर गोटे टीम गठन कराई। सूर्यकांत साहू घरे अतर्कित आक्रमण कर 1390टा कफ सिरप जबत कराई। संगे मुख्य अभियुक्त के केस नंबर 21B NDPS 1985 धारा अनुसार केस रुजु करी कोर्ट चालान कराई। ये चढ़ाऊ 22 जणिया टीम योगदान करथिले। जबत कर कफ सिरप अनुमानिक मूल्य 3 लाख होगा बोलिकी अधीक्षक प्रदीप पट्टनायक सूचना दी।